भाई ये देखो फुल पे मार रहा है बंदा, फुल पे। स्वागत है आप सभी लोगों का गाइस। तो आज है हमारा 15वां दिन 100 में चैलेंज का। आज 15वां दिन है। तो भाई साहब मेरे हो रहा है विकेट, पैरों में दर्द, क्योंकि सैटरडे को हमने लगाई थी लैग विकेट वाली। जिनने ब्लॉग नहीं देखा वो देख सकता है ब्लॉग जाकर। भाई पहली बार लैग लगाई थी और विकेट दर्द हो रहा है। विकेट थोड़ी बहुत लैग भी नहीं लगाई, सारी एक्सरसाइज करी थी लैग की। भाई विकेट दर्द हो रहा है और पता है धीरे धीरे बढ़ा था। संडे को सुबह थोड़ा बड़ा, दिन में थोड़ा बड़ा, शाम को थोड़ा बड़ा, फिर मंडे को आज हालत ख़राब है। तो पर हम जिम जाना है, हमें अपना चैलेंज पूरा करना है। तो हम जा रहे हैं आज 15वें दिन जिम। तो देखते हैं आज कौन कौन सी एक्सरसाइज करते हैं और हो पाती हैं या नहीं। चलिए गाइस चलते हैं अब जिम में। तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए भाई हमारा माल तो हुआ 75 के बदीसा भाई पहलवान साहब। ये आता अलग ही बनियान पहन रखी है हमारे पहलवान साहब ने। बनवाइए भाई। ये एक और देखो भाई, ये देखो फुल पे मार रहा है बंदा, फुल पे। देख रहा भाई अकेले तो जलती भी ना है। भाई साहब
और हमारे पहलवान साहब, ये देख सकते हो पहलवान साहब हमारे। यस, पहलवान साहब को देखने के लिए दो लोग तो अलग खड़े होते हैं। या आज थकावट के मारे आज मारी थोड़ी कम एक्सरसाइज, पर बहुत ज्यादा मजा आया। चेस मारा, केवल चेस अभी बहुत दिनों तक मिक्स मार रहे थे, अब केवल 4 चेस मारा। ये देखो ये, अरे गौरव पाल भाई का लगे रहा। गाइस हम मिलते हैं अगले दिन। आज हमारा 14 दिन का पूरा हो चुका है, अब अगले दिन मिलते हैं 15वां दिन। तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं अब अगले ब्लॉग में। बाय बाय।